हैं बांसुड़ा की ओर और आज हम घूमेंगे बांसुड़ा की सबसे अच्छी टूरिस्ट प्लेस। तो दोस्तों हम अभी आ चुके हैं बांसुड़ा क्षेत्र में। बांसुड़ा क्षेत्र में हम आते ही अब आगे हम नाश्ता वाश्ता लेंगे और कुछ कोल्ड ड्रिंक वगैरह लेंगे और यहाँ से हम निकलेंगे आगे टूरिस्ट प्लेस पर। ये आपके लिए सरप्राइज़ होगा। टूरिस्ट प्लेस जाके आपको इतना अच्छा लगेगा, वहाँ का सीन आप खुद याद करोगे। और आगे हमारे साथ बने रहिए, अच्छी से अच्छी लोकेशन हम जाएंगे और आपको बताएंगे। हेलो दोस्तों, हमने घूम लिया पूरा सिंहपुरा। और सिंहपुरा मतलब ऐसी चीज़ है, ऐसी जगह है, आप एक बार आओगे तो इस जगह को आप मतलब भूल नहीं पाओगे, यूँ समझ लो आप। और ऐसा कुछ नज़ारा है, आप देख सकते हो आप। और साथ में कैमरा वैमरा लाए थे, हम फ़ोटो शूट करे हैं। और टोटल आपको फ़ोटो शूट हमारे देखने हैं तो मैं अपना इंस्टाग्राम हैंडल यहाँ पे डाल दूँगा, उस पर आप देख लेना। और